अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डोमेली बर्ड्स। जी तो आज मैं आपके साथ बातें करूंगा कुछ बच्चे पक्के करने के हवाले से। भैया आप अपने छत पर बच्चों को कैसे पक्का कर सकते हैं कि वो परवाज़ भी अच्छी दें, ठीक है, और वापसी उनकी 100% होनी चाहिए, ठीक है, और बच्चे घूमें ना कहीं आगे पीछे जाके किसी और के घर जाके ना बैठें। तो उस हवाले से कुछ टिप्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही और बेल आइकन को क्लिक करें। अच्छा जी, तो सबसे पहले अगर आपके बच्चे उसी केज में से, मतलब आपने एक केज बनाया है, उसके आगे जाल लगाया हुआ है, तो अगर उसी केज में आपके बच्चे निकल रहे हैं तो फिर तो इतना मसला नहीं होता। फिर आपने जनाब आस्ता आस्ता, उसके लिए अलग ट्रेनिंग होती है, ठीक है, थोड़ी सी डिफरेंट है, थोड़ी सी इजी है। और अगर आप बच्चे लेकर आए हैं अपने किसी, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने ब्रीडिंग केज किसी और जगह पे बनाया हुआ है, या किसी के घर से आप अगर छोटे बच्चे लेकर आए हुए हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आप 2 बच्चे लेकर आते हैं किसी के घर से, 10 लेकर आते हैं, 20 लेकर आते हैं, 50 लेकर आते हैं, तो छोटे छोटे बच्चे उनको ट्रेन करना ना, अपनी छत के ऊपर ही लाना, पक्का करना, वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहले आपने उन बच्चों को लाना है, ठीक है जी। बच्चे आप फॉर एग्ज़ाम्पल आप 2 बच्चे लेकर आए हैं, ठीक है, उनके आपने पर बांधने हैं। पर बांध के, ठीक है, पर बांध के आपने उनको बाहर निकालना है अपने कुछ, अगर 2 बच्चे हैं तो 4-5 अपने पुराने परिंदे भी बाहर निकालें, जो कुछ उड़ के ऊपर बैठे हैं और कुछ जो है नीचे फर्श के ऊपर घूमें। तो इस तरह उनको दाने वगैरह डालें और बच्चों को खोलें। फिर जनाब वाला आप उनको खोलना शाम को है, मतलब शाम को केज से बाहर निकाला, ठीक है, छत के ऊपर थोड़ी देर चलाया, उनको दाने वगैरह डाले, पानी वगैरह डाला, ठीक है, और बंद कर दिया। तो इस तरह हफ्ता का आपने उन जो 2 बंधे हुए पर हैं ना उनके, तो फिर उनके पर आपने खोल देने हैं। पर खोलने के बाद आपने जनाब अपने 4-5 कबूतर जो अपने पुराने हैं, जो आपकी छत के ऊपर हिले हुए हैं, उनको भी साथ खोलना है और इनको बाहर निकाल के, और बिल्कुल शाम के वक्त आपने उनको खोलना है। जिस दिन पर वगैरह खोलने हैं उस दिन आपने शाम को खोल के अपने पुराने कबूतर भी साथ खोल के, और इनको हल्का सा तंग करना है, थोड़ा थोड़ा सा, मतलब इनके ना तंग करना है, ठीक है, पल्ला वगैरह मारना है, ऐसे कोई ना डराना है थोड़ा सा, तो ताकि ये उड़ें थोड़ा सा। फिर उस दिन जनाब जब ये उड़ेंगे तो ठीक है, आपके साथ 4-5 कबूतर और भी होंगे, तो वो जब जाल के ऊपर बैठेंगे तो आपके जो नए 2 परिंदे होंगे ना, वो भी जाल के ऊपर बैठ जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपने उनको, ये जो पिछला 2 हफ्ता जो आपने 1 हफ्ता ट्रेनिंग किया, उस दौरान आपने इनको तंग नहीं किया, तो ये कहीं नहीं जाएंगे इंशाल्लाह से। ये उधर ही दाने पानी खाएंगे, दाने खाएंगे, पानी वगैरह पिएंगे और अपने घोंसले में जाके बैठ जाया करेंगे, ठीक है। और आपने फिर हफ्ता या 2 हफ्ते और वेट करना है, उनके जाल के ऊपर बिठाई रखना है, ठीक है, जाल के ऊपर बिठा के रखना है। फिर करना ये है कि जब 1-1 2-2 कलियाँ साफ़ हो जाएं उन पट्ठों की, तो उस वक्त आपने उनको उड़ाना शुरू कर देना है अपने बड़े परिंदों के साथ, ठीक है। बड़े परिंदों के साथ आप जब उड़ाएंगे तो बड़े परिंदे उनको आसमान में लेकर जाएंगे, फिर आसमान से ही बड़े परिंदे ही इनको वापस लेकर आएंगे जाल के ऊपर। तो इस तरह से आप अपने जो बच्चों को ट्रेन कर सकते हैं। और जो निकले आपके उसी केज में जिसके आगे आपने जाल लगाया और जिस जाल के ऊपर आपने ट्रेन करने हैं, तो उनका इतना मैटर नहीं है, उनको अपने बड़े परिंदों के साथ, पुराने परिंदों के साथ, कबूतरों के साथ बाहर निकालें, ठीक है। तो और जनाब 1-1 कली के हो जाए तो बाहर निकालना शुरू कर दें। अगर कली साफ़ नहीं है एक भी, 10-10 कली के पट्ठे हैं, तो बाहर निकाल के हाली उनको आपने बिठाना है। जैसे आजकल मेरे पास 1-2 पट्ठे हैं, उनको मैं हाली बाहर निकाल के बिठा देता हूँ, उड़ाता वगैरह नहीं हूँ। तो इससे जनाब जब वो 1 कली साफ़ कर लेंगे, ठीक है, उसके बाद मैं इनको अपने बड़े परिंदों के साथ ही ना एक दिन डराऊँगा, थोड़ा सा उड़ाऊँगा, उड़ा के चेक करूँगा। फिर पहली परवाज़ इन्होंने शॉर्ट सी देनी है। कुछ बच्चे जो अच्छे जोड़े लगे होते हैं वो तो सीधा आसमान में चले जाते हैं, कुछ घूमते रहते हैं, कुछ आगे पीछे बैठने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपने थोड़ा सा इस वाले से एहतियात करनी है, तो उनका इतना मैटर नहीं होगा, वो आपकी छत के ऊपर हिल जाएंगे। और जो आप कहीं से लेकर आएंगे उनके लिए ट्रेनिंग आपके साथ मैंने टिप्स शेयर कर दी। तो बाकी अगर मेरे पास 2 परिंदे हैं उनको मैं ट्रेन करूँगा तो वो भी आपके साथ ट्रेनिंग शेयर कर दूँगा भी मैं किस तरह से अपने बच्चों को ट्रेन करता हूँ।
تو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئکن کو کلک کرنا ہے۔ ملیں گے انشاءاللہ سے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔